दोस्तों, तो स्वागत है फिर से आपका मेरे चैनल पर। तो अभी हम जिस जगह पे आए हैं इसे कहते हैं खेड़ू, और ये है यहाँ का एकमात्र हेलीपैड। मतलब कह सकते हैं कि धर्मशाला में एकमात्र हेलीपैड यही है। तो अभी फ़िलहाल तो यहाँ पे बहुत काम चला हुआ है। इस बार बरसात बहुत हुई थी तो इनका मरम्मत का काम भी चला हुआ है। तो अब हम आगे चलते हैं। दोस्तों, आज हम ये जो ऊपर पहाड़ी वगैरह दिख रहे हैं इसको थोड़ा सा ट्रैक करेंगे। गाइस, अब हम यहाँ पे ट्रेन की जगह में आ गए। तो अब लग चुकी है थोड़ा सा भूख भी। तो मैं तो साथ में आके टाइम मैगी के पैकेट्स लेकर आया। तो बस मैगी बनाने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हम बनाएंगे एक छोटा सा चूल्हा। इसके ऊपर करेंगे सबसे पहले थोड़ी सी चॉपिंग।
जाने से पहले आग में अच्छी तरह से पानी डाल के जाना चाहिए ताकि हमारे पीछे किसी भी तरह से जंगल में आग लगने की दुर्घटना ना हो। इस तरह से चलिए अब हम प्रस्थान करते हैं। चलिए दोस्तों अब घर की तरफ चलते हैं, फिर मिलेंगे आज रास्ते में। तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो आपको, प्लीज़ कमेंट में बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और सपोर्ट कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय, टाटा।